जबूर 144 खुदावन मेरी चटान मुबारिक हो, जो मेरे हाथों को जंग करना और मेरी उंगलियों को लड़ना सिखाता है, वो मुझ पर शफकत करने वाला और मेरा कला है, मेरा उंचा बुर्ज और मेरा चुडाने वाला, वो मेरी सिफर और मेरी पनागा है, जो मेरे लोगों को मेरे ताबे करता है, एखुदावन इनसान क्या है कि तू से याद रखे, और आदमजाद क्या है कि तू उसका खयाल करे, इनसान बुतलान की मानिद है, उसके दिन ढलते साया की मानिद है, एखुदावन आस्मानों को जुका कर उतरा, पहाडों को चू तो उनसे धुआ उठेगा, बिजली गिरा कर उनको परागंदा कर दे, अपने तीर चला कर उनको शिकस्त दे, उपर से हाथ भड़ा, मुझे रहाई दे, और बड़े सिलाब, यनि परदेशियों के हाथ से छुड़ा, जिनके मुँ से बतालत निकलती रहती है, और जिनका दाहना हाथ, जूट का दाहना हाथ है, आए खुदा, मैं तेरे लिए नया गीत गाऊंगा, दास्तार वाली बर्बत पर मैं तेरी मदा सराई करूंगा, वो ही बादशाहों को निजात बख्षता है, और अपने बंदा दाऊद को मोहलिक तलवार से बचाता है, मुझे बचा और परदेशियों के हाथ से छुड़ा, जिनके मुँ से बतालत निकलती रहती है, और जिनका दाहना हाथ, जूट का दाहना हाथ है, जब हमारे बेटे जवानी में कादावर पौदों की मानिंध हों, और हमारी बेटियां महल के कोनों के लिए तराशे हुए पत्थरों की मानिंध हों, जब हमारे खिते भरे हों, जिनसे हर किसम की जिनस मिल सके, और हमारी भेड बक्रियां हमारे कूचों में हजारों और लाखों बच्चे दे, जब हमारे बैल खूब लदे हों, जब ना रखना हो, ना खरूज, और ना हमारे कूचों में वावेला हो, मुबारिक है वो कौम जिसका ये खयाल है, मुबारिक है वो कौम जिसका खुदा खुदावंद है.